हेलो गाइस, वेलकम बैक टू कामिन्स ब्लॉग। तो आज कामिन की मम्मा ने कामिन को बाटी पे खाना दिया है। वो रो रही थी इसीलिए थोड़ा खेलने के लिए, क्योंकि मैं कुछ और बना रही थी शाम के खाने के लिए। तो यहाँ पे कामिन खुद से खाना खाते हुए इतना प्यारा लग रहा है ना। और मैं बना रही थी आलू की पराठा और आज से मैं सिखाने वाला है। थैंक यू, बाय बाय।